नमस्कार, मैं हूँ समीर और आप देख रहे हैं क्वेश्चन वर्सेस आंसर, जिसमें मैं घरेलू उपाय से ट्रीटमेंट करने का तरीका बताता हूँ। और आज का मेरा वीडियो है कि किस तरह घर में कफ सिरप को बनाया जाते हैं। अगर आपको बदले हुए मौसम का असर जल्दी होता है और सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी बीमारी का चौपट में आप जल्दी आते हैं, तो घर में ही आप कफ सिरप बनाइए, जो बड़ी आसानी से सर्दी, खांसी या जुकाम को ख़त्म करने में आपका मदद करेगा। तो किस तरह से ये कफ सिरप बनाते हैं और ये कफ सिरप बनाने में क्या क्या चाहिए, आइए जानते हैं और सीखते हैं। सबसे पहले चाहिए 1/4 कप अदरक के कटे हुए टुकड़े। उसके बाद चाहिए 2 चम्मच नींबू का जेस्ट और 1 कप शहद। फिर आप एक कढ़ाई में या पैन में 1 कप पानी डालकर उसमें कटे हुए अदरक देकर और नींबू के छिलके मिलाकर कुछ देर तक उबालें। उबालने के बाद उसे छान लें और खाली कढ़ाई में शहद डालकर धीमी आंच में गर्म करें, लेकिन ध्यान रहे शहद उबाल न जाए। शहद गर्म होने के बाद उसमें छाना हुआ मिश्रण को मिलाकर कुछ देर तक गर्म करें। गर्म होने के बाद उसमें 2 चम्मच नींबू का रस मिलाइए। कुछ देर गर्म होने के बाद फिर उसे ठंडा करने के लिए रखें। बस हो गया आपका घर में बनाया हुआ कफ सिरप। इसको आप दिन में 2-3 बार यूज़ करें और फ़ायदा देखिए। दोस्तों, ऐसे ही और लाभकारी वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि मैं जब भी कोई ऐसी लाभकारी वीडियो अपलोड करूँगा तो नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाएगा। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखिए और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक तो बनता है ना दोस्त। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए चलता हूँ, नमस्कार।